class 11th. Today we will be discussing about the kingdom fungi. Previous slides we had already discussed about the two kingdoms, that was about Monera and Protista. Now today we will be starting with the third kingdom according to R.H. Whitaker's the five kingdom system of classification, and that is your the kingdom fungi. Kingdom fungi is also known as kingdom mycota. As the study of fungi is called mycology. Okay, so just briefing about what is your fungi and what are the general characteristics of it. Before doing that, we will be taking a look into some scientists which you have to remember the contributions of that scientist. Now here we will be talking about three scientists. First of all, who was the discoverer or who is known as the father of mycology? Father of mycology is said to be Michelli. You have to remember this. Next, father of modern mycology. In recent times, the father of modern mycology is considered to be D. Barry. And the third one which you have to remember is father of Indian mycology. And the scientist's name is Mundkar. Okay, so the three scientists you have to remember very well, because many a times the question puche jaate hai aapke NEET ke andar. So let us have a look. Father of mycology kisko bolte hai? Michelli. Father of modern mycology kisko bolte hai? D. Barry. And father of Indian mycology is your Mundkar. Okay, so here we all are studying about mycology, and what do you mean by mycology? It is the study of fungi. So now let us have a quick look into what are the general characteristics of this fungi. So if I talk about the general properties or the general characteristics of the fungi. First general characteristics would be they are said to be achlorophyllous. They are all said to be achlorophyllous. Now what do we mean by this? That they do not contain the green color pigment that is chlorophyll. So we can also say they do not have chloroplasts in them, because it is inside the chloroplast which contain the green colored chlorophyll pigment. Due to achlorophyllous in nature, we can also say, so they will not be taking part in performing photosynthesis. So they will all be non-photosynthetic in nature. They will all be non-photosynthetic in nature. And if they do not carry on photosynthesis, that means they are unable to prepare their own food. And hence, we can also say they are non-autotrophic in nature. They are considered to be non-autotrophic. And hence, because they do not prepare their own food, they have to depend for some other sources for obtaining their nutrition, and hence we say them, they are all heterotrophic in nature. Clear? Now if I say about heterotrophic, in heterotrophic there are actually two types. We know heterotrophic ke andar teen type hote hain. Kya kya? Parasitic, saprophytic aur holozoic.
हॉलोजोइक यहां पे हमें नहीं मिलेगा, तो बाकी के दो क्या है, एक हो जाएगा पैरासाइटिक और दूसरा हो जाएगा योर सेप्रोफाइटिक। सो जितने भी फंगस है वो उसको हम लोग दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ द मोड ऑफ न्यूट्रिशन, कि वो न्यूट्रिशन कहां से ले रहे हैं। हमें पता चला कि ये तो सारे एक्लोरोफिलस है और एक्लोरोफिलस होने के वजह से ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा, दैट मींस दे विल नॉट बी कंसिडर्ड टू बी ऑटोट्रॉप्स, ठीक। सो दे हैव टू डिपेंड ऑन अदर्स फॉर ऑब्टेनिंग देयर न्यूट्रिशन, देयरफॉर दे आर कंसिडर्ड टू बी हेटरोट्रॉप्स। विच टाइप ऑफ हेटरोट्रॉप्स? नाउ फंगी कैन बी क्लासिफाइड इनटू बोथ पैरासाइटिक फंगी एंड सेप्रोफाइटिक फंगी। So if I talk about parasitic nature, this means they derive their nutrition, that they obtain their nutrition from living organisms like plants, like animals, like human beings. So all these will be the host on which this parasitic fungi will be living on, generally as a ectoparasite, and then they will be creating the nutrition. Those nutrition will be just absorbed by this parasitic fungi. So they have a proper set of haustoria. You have to just remember this term, haustoria, and haustoria is a term by which they easily absorb the nutrition. Kisse? From the host. Host body se nutrition ko derive karne ke liye inke paas well developed हॉस्टोरिया होते हैं, क्लियर। जैसे कि प्रोटिस्ट के अंदर अगर मैं प्रोटोजोआ की बात करूं, अगर मैं बैक्टीरिया की बात करूं, अगर दूसरे आपके पैरासाइटिक एनिमल्स की बात करूं, उनके पास हुक्स होंगे, सकर्स होंगे बहुत अच्छी तरह, बट इनके अंदर आपका जो एब्जॉर्बिंग ऑर्गन होगा उसको हम लोग नाम देंगे हॉस्टोरिया। अगर सिंगल है तो हॉस्टोरियम, अगर प्लूरल है तो हॉस्टोरिया, क्लियर है, ठीक। पैरासाइटिक के अंदर क्या है, लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर वो डिपेंड करके रहेगा जो आपका होस्ट होगा। इफ आई टॉक अबाउट सेप्रोफाइटिक, हमें पता है सेप्रोट्रॉफिक या सेप्रोफाइटिक के अंदर क्या होता है ना, वो अपना खाना लेगा किससे, डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर से। और डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर का मतलब हम लोग क्या समझते हैं, लाइक फ्रॉम द लेफ्ट ओवर ब्रेड, रॉटनिंग फ्रूट्स, जो फ्रूट्स आपके सड़ रहे हैं, क्लियर। इवन इन पिकल्स, जो अचार हम लोग फॉर्म करते हैं, कहीं से भी अगर उस अचार के अंदर थोड़ा सा मॉइस्चर आ जाए तो भी उसके अंदर फंगी कैन डेवलप, ठीक। तो जो भी आपके डेड ऑर्गेनिक मैटर होगा, क्लियर, वहां पर आपके इस saprophytic fungi, they will be absorbing that nutrition from them, clear है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं, हम लोग general characteristics की बात करते थे और general characteristics के अंदर हमें पढ़ना है कि किस type of nutrition वो लेता है, clear। So due to the acrylophilous nature of the fungi, they are considered to be heterotrophs since they do not perform photosynthesis, and which type of heterotroph, either parasitic or saprophytic। दोनों में मेन डिफरेंस क्या होगा ना, अभी तक क्लास 8 में भी हम लोग पढ़े थे, क्लास 9 के जब हम लोग 9 क्लास में थे तब भी डाइवर्सिटी के अंदर हम लोग किंगडम फंगी पढ़े थे, तो वहां पर भी हम लोग देखे थे कि फंगी आर जनरली कंसीडर टू बी सेप्रोट्रॉफ, वेयर सेप्रोट्रॉफ का मतलब क्या है, दे ऑब्टेन देयर न्यूट्रिशन फ्रॉम द डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स। बट यहां पर आपको पता चल रहा है कि फंगी जो है वो सेप्रोफाइटिक भी हो सकता है, वो पैरासाइटिक भी हो सकता है। What will be the main difference?
सैप्रोफाइटिक होगा तो डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर, और अगर मैं पैरासाइटिक की बात करूं सो ऑब्वियसली पैरासाइटिक रिलेशनशिप के अंदर होता है होस्ट, तो वो होस्ट जनरली कौन होगा, द लिविंग ऑर्गेनिज्म। क्लियर है? ठीक। अब अगर मैं सैप्रोफाइटिक की बात करूं, यहां पे जनरली ये क्या कर रहा है, ये जो डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर है ये अपना खाना या ये खुद ब खुद आपका डिकम्पोजर्स के माध्यम से ये छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड हो रहे हैं, ठीक, और वहां से जो आपका न्यूट्रिशन मिल रहा है दैट न्यूट्रिशन इज एब्जॉर्ब्ड बाय द फंगी। क्लियर? तो इस टाइप ऑफ न्यूट्रिशन को हम लोग एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन भी बोल सकते हैं। क्लियर? वी कैन से दिस एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन। व्हाई एब्जॉर्प्टिव? बिकॉज दे आर डिराइविंग द न्यूट्रिशन फ्रॉम दिस डेड एंड डिकेइंग थ्रू द प्रोसेस ऑफ एब्जॉर्प्शन, और वो एब्जॉर्प्शन का मेन प्रोसेस क्या है, थ्रू द प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस, और इसीलिए इसको हम लोग ऑस्मोट्रॉफिक भी बोल सकते हैं। इसको हम लोग क्या नाम दे सकते हैं, दे कैन बी ऑल्सो कंसिडर्ड टू बी ऑस्मोट्रॉफिक इन नेचर। क्लियर है यहां तक? ठीक। अब हम लोग देखेंगे कि इसके और अलावा क्या क्या आपके हो सकते हैं। ठीक है, एक छोटा सा चीज यहां पर भी बोलना चाहूंगा, जैसे पैरासाइटिक और सैप्रोफाइटिक हम लोग पढ़ेंगे, कुछ सिम्बायोटिक फंगी भी होता है, सिम्बायोटिक फंगल रिलेशनशिप। सिम्बायोटिक मतलब क्या है ना, इंटरैक्शन बिटवीन टू ऑर्गेनिजम्स वेयर बोथ द ऑर्गेनिजम्स आर गेटिंग बेनिफिटेड फ्रॉम ईच अदर। ठीक, एक को शायद शेल्टर की आवश्यकता होगा, वो अकेला रह नहीं पाएगा तो वो दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड करेगा जो उसको खाना देगा। मेनली यही हम लोग सिम्बायोसिस के अंदर देख के आए। तो सिम्बायोटिक फंगल रिलेशनशिप के अंदर टू टाइप्स ऑफ सिम्बायोटिक फंगी यहां पे नजर आएगा, एक हो जाएगा लाइकेन्स और दूसरा हो जाएगा माइकोराइजा। ठीक, क्लियर है? ये दोनों तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं यहां से। तो लाइकेंस के अंदर, इन दोनों के अंदर कॉमन क्या है, फंगस होगा। ठीक, तो यहां पर जो रिलेशन होगा दैट विल बी बिटवीन द फंगस एंड एल्गी। क्लियर? तो उस एसोसिएशन को हम लोग बोलेंगे लाइकेंस, और यहां पर फंगस जो होगा इट विल बी लिविंग ऑन द रूट्स ऑफ द हायर प्लांट्स। ठीक है, माइक्रोराइजा में क्या हुआ, जो ये माइक्रोराइजल फंगस होगा दैट विल बी लिविंग ऑन द रूट्स, इट विल बी डिराइविंग द न्यूट्रिशन फ्रॉम द रूट्स ऑफ द हायर प्लांट्स। क्लियर है? तो इस रिलेशनशिप को हम लोग नाम देते हैं माइक्रोराइजा, और रिलेशन बिटवीन फंगस एंड एल्गी को हम लोग नाम देते हैं लाइकेंस। तो ये आपके न्यूट्रिशन के ऊपर डिपेंड करके कैसे करके हम लोग फंगस को डिवाइड करते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि अगर फंगल बॉडी की बात करते हैं, द प्लांट बॉडी, वो क्या है और कैसा है, चलिए देखते हैं। सो लेट अस सी द प्लांट बॉडी ऑफ द फंगी। अगर इसकी प्लांट बॉडी की बात किया जाए तो द प्लांट बॉडी ऑफ द फंगी कंसिस्ट ऑफ थैलस लाइक स्ट्रक्चर। ठीक, ये नाम आपको अच्छी तरह याद रखना है, क्योंकि जब इसके बाद फंगी से हम लोग प्लांट किंगडम के अंदर जाएंगे तो देखना शुरुआत में काफी बार ये नाम हमें समझ मतलब हमारे सामने प्रकट होगा। तो ये थैलस का माध्यम मतलब क्या है, थैलस का मतलब है अ मास ऑफ अनडिफरेंशिएटेड सेल्स, जहां पे जो सेल्स है वो अनडिफरेंशिएट हुआ टिश्यूज के अंदर। ठीक, और वो अनडिफरेंशिएट होके वो एक झुंड में जहां पे रहता है उस बॉडी स्ट्रक्चर को हम लोग नाम देते हैं थैलस। ठीक, और कैसे करके हमें पता चलेगा कि ये आपका प्लांट बॉडी थैलस है,
ना थैलस अगर होगा तो देन द प्लांट बॉडी विल बी हैविंग नो प्रॉपर रूट्स, नो स्टेम, नो लीव्स, ये सब कुछ नहीं होगा. क्लियर है? ठीक. सो फंगीज डू नॉट हैव रूट, स्टेम और लीव्स. क्लियर है? तो आप बोलोगे सर वो कैसे करके डिराइव करता है सारा चीजें, हम लोग देखेंगे अभी. सो प्लांट बॉडी के अंदर सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, ना इट इज थैलस काइंड ऑफ अ आपका ऑर्गेनिज्म. क्लियर? वेयर देयर इज नो रूट, नो स्टेम एंड नो लीव्स. ये जो थैलस प्लांट बॉडी होगा, दिस विल बी हैप्लॉइड इन नेचर. क्लास टेंथ में काफी बार ये टर्म आप समझ चुके हो, हैप्लॉइड और डिप्लॉइड क्या होता है. ठीक. मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, जस्ट समझने के लिए. हैप्लॉइड जो है दैट कंटेन्स अ सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम. ठीक. क्लियर है? सो इसको हम लोग नाम देंगे हैप्लॉइड. हम लोग कैसे ऑर्गेनिजम्स है? हम लोग डिप्लॉइड ऑर्गेनिजम्स है. ठीक. क्योंकि हमारे सेल के अंदर जो क्रोमोसोम का संख्या है वो है तो 46, बट एक सेट दूसरे सेट ऑफ क्रोमोसोम के साथ पेयर्स में रहते हैं, इसलिए हमारे अंदर क्या होगा, 23 पेयरिंग विद द अदर 23 फॉर्मिंग द टोटल 46 क्रोमोसोम. ठीक. तो दैट इज अ डिप्लॉइड. अगर मैं बात करूं हैप्लॉइड के अंदर, तो हमारे अंदर जो गैमेट्स पैदा होते हैं, द स्पर्म इन द मेल एंड द एग सेल इन द फीमेल, दैट गैमेट्स आर जनरली कंसिडर टू बी हैप्लॉइड इन नेचर. मतलब उनके अंदर क्रोमोसोम का संख्या क्या होगा, ये जो 23 और 23 पेयर में था, इन दोनों पेयर में से सिर्फ एक 23 सेट आपका चला जाएगा गैमेट के अंदर. सो द गैमेट विच विल बी फॉर्मिंग, इट विल बी हैविंग ओनली 23 क्रोमोसोम्स, पेयर में नहीं रहेगा. ठीक. तो अब जब आपका हैप्लॉइड किसको बोलेंगे, तो हैप्लॉइड और डिप्लॉइड इसीलिए हम लोग एन से डिनोट करते हैं. Diploid 2N, N staying along with another pair of N. ठीक. तो इसलिए आपका 2N हो रहा है diploid के अंदर, haploid के अंदर दोनों में से सिर्फ एक, तो therefore N. Clear? तो plant body total अगर हम लोग कोई भी fungus को देखते हैं, उस fungus की structure की study करते हैं, तो उसके अंदर जितने भी cells मिलेंगे, obviously it will be multicellular. ठीक. fungus का main आपका characteristic क्या था, कि they are all eukaryotes, they are all multicellular. ठीक. और हैविंग सेल वॉल, तो आगे देखेंगे सेल वॉल का प्रॉपर्टी हम लोग. तो मल्टी सेल्यूलर के अंदर जितने भी सेल्स होंगे, सारे सेल्स कैसे होंगे, हैप्लॉइड. क्लियर. अब जब फंगस सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेगा, आफ्टर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या पैदा होता है फर्टिलाइजेशन के बाद, जाइगोट. क्लियर. एंड जाइगोट, रिमेंबर, सिंस इट इज प्रोड्यूस्ड By the formation of two, union of two haploid cells, तो एक haploid cell N, दूसरा haploid cell N, N और N मिला के 2N. ठीक. तो zygote जो होगा, the zygote which will be formed as a result of the sexual reproduction of the fungi, that will be always diploid in nature. It will be 2N. अब जनरली हमारे अंदर क्या होता है, जो जाइगोट हुआ वो सेल डिवाइड हुआ और एक से दो, दो से तीन, ऐसे करके बढ़ते बढ़ते वो क्या बनता है, वो एक मल्टी सेल्यूलर एम्ब्रायो बनाता है. जो जाइगोट होता है नॉर्मली वो क्या होता है, वो एम्ब्रायो बनाता है आफ्टर सेल डिवीजन. क्लियर. 2N से जो एम्ब्रायो होता है वो भी 2N होगा. तो जहां पे आपका कोई भी चेंज इन द क्रोमोसोम नंबर नहीं होता है, उस टाइप ऑफ सेल डिवीजन को हम लोग क्या बोलते हैं, याद करिए मैंने आपको पढ़ाया था, हम लोग उसको माइटोसिस बोलते हैं. वेयर नो रिडक्शन और गेन इन द क्रोमोसोम नंबर हैपेंस, सो दैट टर्म इज नोन एज माइटोटिक सेल डिवीजन और माइटोसिस जिसको हम लोग बोलेंगे. बट ये कंडीशन फंगस के अंदर नहीं होगा. बहुत अच्छी तरह समझिए, ये जो कंडीशन है ये फंगस के अंदर नहीं होगा. तो फंगस के अंदर क्या होगा, फंगस के अंदर जाइगोट तो बनेगा, मतलब एक डिप्लॉयड स्ट्रक्चर तो बनेगा,
बट ये जाइगोट तुरंत एंटर करेगा जिसको हम लोग बोलते हैं जाइगोटिक मियोसिस। क्या नाम देते हैं इसको हम लोग? इसको जाइगोटिक मियोसिस का नाम देते हैं। और जाइगोटिक मियोसिस, मियोसिस का मतलब क्या है? रिडक्शन इन द क्रोमोसोम नंबर। तो तुरंत ये जाइगोटिक मियोसिस करके और आपका एक थैलस प्लांट बॉडी बना लेगा जिनके अंदर हर एक सेल्स जो होंगे वो सारे के सारे सेल्स क्या हो जाएगा? रिडक्शन हुआ तो 2n से वो अगेन क्या बन जाएगा? हैप्लोइड बन जाएगा। क्लियर है? समझ में आया? तो लाइफ साइकिल के अंदर अगर मैं देखूं पूरा एक फंगी का लाइफ साइकिल, तो उस लाइफ साइकिल के अंदर हमें पता चल रहा है देखो क्या क्या पॉइंट ना। अगर मैं लाइफ साइकिल की बात करूं यहां पर, लाइफ साइकिल ऑफ अ फंगी, सो जनरली क्या होगा? प्लांट बॉडी इज हैप्लॉइड इन नेचर, मतलब जितने भी सेल्स है सारे सेल्स के अंदर सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम है। और क्या जान रहे हैं ना? ड्यूरिंग सेक्सुअली फर्टिलाइजेशन जाइगोट इज प्रोड्यूस्ड एंड जाइगोट विल बी द ओनली डिप्लॉयड स्ट्रक्चर इन द लाइफ साइकिल ऑफ द फंगस। जो जाइगोट जो होगा दैट विल बी द ओनली डिप्लॉयड स्ट्रक्चर विच विल बी फॉर्मिंग इन द लाइफ साइकिल ऑफ अ फंगस। ठीक, क्योंकि जाइगोट जैसे ही बना जाइगोट से तुरंत उसका मियोसिस होके जिसको हम लोग नाम देते हैं जाइगोटिक मियोसिस। क्लियर? एंड अगेन अ थैलस हैप्लॉइड प्लांट बॉडी विल बी डेवलपिंग फ्रॉम दिस। ठीक, तो यहां पर हम लोग बोल सकते हैं जहां पर देखो अगर मैं एक साइकिल ड्रॉ करूं लाइफ साइकिल को दिखाने के लिए जिसका सिर्फ छोटा सा हिस्सा बनेगा दैट इज योर जाइगोट विच इज योर 2n, बाकी ये पूरा जो स्ट्रक्चर है दिस एंटायर स्ट्रक्चर इज योर हैप्लॉइड। सो ऐसा लाइफ साइकिल जहां पर सिर्फ और सिर्फ बहुत ही छोटे सा टाइम के लिए, बहुत ही कम टाइम के लिए एक डिप्लॉयड स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक, और ज्यादा अमाउंट ऑफ टाइम के लिए द एंटायर बॉडी विल बी डोमिनेटिंग एज अ हैप्लॉयड ऑर्गेनिज्म, दिस टाइप ऑफ लाइफ साइकिल इज कॉल्ड हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। ठीक, तो हैप्लॉन्टिक नाम से ही आपको समझ में आ रहा है एक ऐसा लाइफ साइकिल जहां पे ज्यादा टाइम पीरियड तक कौन डोमिनेट करेगा? द हैप्लॉयड स्ट्रक्चर विल डोमिनेट, और जिनके अंदर जो आपका डिप्लॉयड स्ट्रक्चर होगा वो बहुत ही कम टाइम के लिए एग्जिस्ट करेगा। जाइगोट बना, जाइगोट बनने के बाद तुरंत वो मियोसिस होके अगेन इट विल बी एंटरिंग द हैप्लॉयड फेज। ठीक, क्लियर है? समझ में आया? तो लाइफ साइकिल ऑफ अ फंगस एक्चुअली कैसा होगा? इट विल बी हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। कोई दिक्कत है इसको समझने में? क्लियर है? ठीक, अब नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दैट इज थोड़ा सा देखेंगे कि इस प्लांट बॉडी के अंदर इसके जो सेल वॉल होगा, बिकॉज फंगी के अंदर कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी सेल वॉल भी होगा। क्लियर? तो सेल वॉल के लिए इसीलिए इसको हम लोग प्लांट कैटेगरी के अंदर पहले रखा गया था, बट क्योंकि एक क्लोरोफिलस था इसको उस प्लांट कैटेगरी से अलग करके और फंगी का किंगडम बनाया गया। ठीक, तो अगर इसके अंदर सेल वॉल है तो सेल वॉल में भी ऐसा क्या चीज है जो इसको प्लांट के अंदर से अलग करता है ना? हमें पता है और पता चलेगा भी आगे क्लासेस में कि प्लांट्स के जो सेल वॉल होते हैं उसके अंदर मेन इंग्रेडिएंट क्या होता है, मेन चीज क्या होता है जो उस प्लांट के सेल वॉल को बनाता है? इट इज सेल्यूलोज। बट यहां पर जो फंगी के सेल वॉल है दैट इज मेड अप ऑफ अ केमिकल विच इज जनरली नोन एज काइटिन। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? इसको नाम देते हैं काइटिन। काफी बार इससे भी क्वेश्चन आया है, व्हाट इज द सेल वॉल ऑफ अ फंगस मेड अप ऑफ, और ये हो जाएगा काइटिन। क्लियर है? फर्दर जब हम लोग फंगी को भी अलग अलग में क्लासिफाई करेंगे
तब हम लोग देखेंगे कि इसके अंदर एक एक्सेप्शंस है। अगर ये आपको सिर्फ एक्सेप्शनल केस याद रखना है जो ओमाइसिटीज है, इन द ओमाइसिटीज जो सेल वॉल होगा दैट विल बी कंपोजिंग ऑफ सेल्यूलोज एंड ग्लाइकेन। क्लियर? ओमाइसिटीज को छोड़ दू तो इस फंगी के अंदर जितने भी अदर फंगस है उन सब के अंदर जो सेल वॉल होगा दैट सेल वॉल विल बी मेड अप ऑफ काइटिन। क्लियर? तो अगर सपोज करो आपके पास एक क्वेश्चन आया द सेल वॉल ऑफ फंगस इज मेड अप ऑफ, और उसके अंदर ऑप्शन है आपका ए में दिया हुआ है काइटिन, बी में दिया हुआ है पॉलीसैकेराइड, सी में दिया हुआ है मान के चलो सेल्यूलोज, और डी में दिया हुआ है बोथ ए एंड सी। तो आप तो जनरली अकॉर्डिंग टू क्लास 9-10 आप सीधा किसके अंदर आपका टिक लगाते हैं? काइटिन के अंदर। यहां पे स्पेसिफिकली कुछ बोला नहीं है, क्वेश्चन क्या है द सेल वॉल ऑफ द फंगस इज मेड अप ऑफ। अगर ऑप्शन में आपका सेल्यूलोज है और यहां पर बोथ ए एंड सी ऑप्शन है तो ऑब्वियसली वी नो कि फंगी के अंदर एक ऐसा आपका क्लास है जिसको हम लोग नाम देंगे ओमाइसिटीज, और इस ओमाइसिटीज का जो सेल वॉल है इट इज नॉट मेड अप ऑफ काइटिन बट इट विल बी मेड अप ऑफ सेल्यूलोज। तो अगर आपका ओवरऑल फंगी की बात किया जाए तो द करेक्ट ऑप्शन विल बी बोथ ए एंड सी। क्लियर? कोई दिक्कत? अगर आपका ये ऑप्शन नहीं है यहां पर, सपोज दिस ऑप्शन इज नॉट गिवन ओवर हियर एज बोथ ए एंड सी, और जनरली आपको पूछा गया है यहां पर सपोज करो आपका दे दिया प्रोटीन, तो ऑब्वियसली आंसर क्या हो जाएगा? आंसर विल बी काइटिन। कोई दिक्कत है? समझ में आया अच्छी तरह? क्लियर? तो जनरली हम लोग काइटिन बात करेंगे, बट अगर टोटल फंगी की बात करेंगे जहां पे सेल्यूलोज का भी यहां पर जिक्र है तो वहां पर हम लोग काइटिन एंड सेल्यूलोज को मार्क करेंगे। अब काइटिन एक्चुअली है क्या? ये एक पॉलीमर है। पॉलीमर आप लोग जानते हो बहुत छोटे छोटे मोनोमर पार्टिकल से बनेगा, इसको हम लोग पॉलीमर बोलेंगे। बट पॉलीमर है किसका? मतलब ये जो मोनोमर यूनिट है, ये मोनोमर यूनिट क्या है? ना दिस मोनोमर यूनिट काफी बार आपको क्वेश्चन में आया है, याद रखिए दिस मोनोमर्स आर एन एसिटाइल ग्लूकोज एमीन। क्लियर है? ठीक। सो काइटिन जो है, ये काइटिन एक्चुअली आपका एक पॉलीमर होगा विच इज मेड अप ऑफ सेवरल स्मॉलर यूनिट्स ऑफ एन एसिटाइल ग्लूकोज एमीन। क्लियर? ठीक। तो ये आपका केमिकल हो जाएगा जो काइटिन बनाएगा। कोई दिक्कत सेल वॉल के लिए? क्लियर है? अब हम लोग बात करेंगे जो स्ट्रक्चर था, जो आपका थैलस स्ट्रक्चर की बात कर रहे थे, उस थैलस स्ट्रक्चर के अंदर जो फंगी होगा वो जनरली एक फिलामेंट आकार में पाया जाएगा। जो बॉडी स्ट्रक्चर होगा वो कैसा होगा? ना वो एक फिलामेंट आकार में पाया जाएगा, एक धागे की जैसा वो पाया जाएगा। क्लियर? और इस फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर को हम लोग नाम देंगे हाइफे। क्या नाम देंगे? हाइफे। क्लियर? और काफी सारे हाइफे अगर एक साथ कर लू तो उसको हम लोग नाम देते हैं माइसेलियम। क्या नाम देते हैं हम लोग उसको? माइसेलियम। व्हाट इज माइसेलियम? इट इज अ क्लस्टर ऑफ सेवरल हाइफे टेकन टुगेदर, उसको हम लोग नाम देते हैं माइसेलियम। क्लियर है? हाइफे क्या होगा? द फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर विच मेक्स अप द बॉडी ऑफ द फंगी, जिसको हम लोग नाम देते हैं हाइफे। अब ये हाइफे के दो टाइप के हो सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। एक हो सकता है कि इसके अंदर कोई भी आपके अलग टाइप ऑफ सेल डिवीजन, मतलब सेल पार्टीशन नहीं होगा, बट दूसरे में हम लोग देख सकते हैं कि यहां पर
अलग अलग सेल के, एक जो आपका ये फिलामेंट है उसमें अलग अलग सेल पार्टीशंस है, और यहां पर कोई भी सेल पार्टीशन नहीं होगा। तो सेल के अगर पार्टीशन नहीं होगा बिकॉज इट इज अ मल्टी सेल्यूलर, सो ऑब्वियसली इट विल बी मल्टी न्यूक्लिएट। बहुत सारे आपका क्या करता है, अगर एक सेल की बात करो, सपोज करो दिस इज वन सेल, सो वन सेल के अंदर हो सकता है एक या दो न्यूक्लियस होगा, बट अगर कोई भी यहां पर आपके नहीं होता है पार्टीशन, तो काफी सारे आपके जो न्यूक्लियस है वो पूरे आपके साइटोप्लाज्म में रहेगा, मतलब दिस केस विल बी मल्टी न्यूक्लिएट, ठीक, विदाउट द सेल पार्टीशन। अब इस सेल पार्टीशन को हम लोग नाम देते हैं सेप्टम। क्या नाम देते हैं इसको, हम लोग नाम देते हैं सेप्टम, क्लियर। तो इसको हम लोग क्या नाम देंगे, क्योंकि इसके अंदर सेप्टम नहीं है, तो दिस काइंड ऑफ अ हाइफे विल बी नोन एज एसेप्टेट। इसको क्या नाम दे सकते हैं हम लोग, इसको नाम दे सकते हैं एसेप्टेट, क्लियर, विदाउट द प्रेजेंस ऑफ द सेप्टम, कोई दिक्कत। एसेप्टेट जहां पे होगा इसी को हम लोग और बोल सकते हैं सीनोसाइटिक इन नेचर, क्लियर है, ठीक। तो अगर सेप्टेट होगा तो इसको हम लोग क्या नाम देंगे, दिस काइंड ऑफ अ हाइफे इज नोन एज सेप्टेट, और अगर सेप्टम प्रेजेंट नहीं है तो उसको हम लोग नाम देते हैं एसेप्टेट एंड सीनोसाइटिक इन नेचर्स, क्लियर, कोई दिक्कत है। जब हम लोग क्लासिफाई करेंगे फंगी को अलग से, तो उसके अंदर हमें यह पता चलेगा कि जो सीनोसाइटिक या एसेप्टेट है, ये आता है बेस्ट एग्जांपल जितने भी फाइकोमाइसिटीज होंगे, नाम याद रखो, इसके बाद हम लोग आएंगे एक एक करके टोटल क्लासिफिकेशन के अंदर, ठीक है। तो फाइकोमाइसिटीज जो होगा, फाइकोमाइसिटीज के अंदर जो हाइफे होंगे उसके अंदर कोई भी सेप्टा प्रेजेंट नहीं होगा, देयरफॉर दे विल बी एसेप्टेट एंड सीनोसाइटिक इन नेचर्स, क्लियर। और अगर हम लोग बात करते हैं सेप्टेट फिलामेंट का, तो सबसे पहले आपको याद रखना पड़ेगा एस्कोमाइसिटीज आएगा इसके अंदर, नेक्स्ट बैसिडियोमाइसिटीज, एंड फाइनली वी विल बी रिमेंबरिंग द ड्यूटेरोमाइसिटीज, क्लियर है, ठीक। तो चलिए तुरंत एक बार देख लेते हैं, सबसे पहले डिस्कस कर रहे थे सेल वॉल। तो सेल वॉल ऑफ द फंगस इज जनरली कंपोज्ड ऑफ काइटीन विच इज अ पॉलीमर मेड अप ऑफ एन एसिटाइल ग्लूकोजामीन, क्लियर। एक एक्सेप्शनल केस है, इफ आई टॉक अबाउट द क्लास ओमाइसिटीज, देन इन ओमाइसिटीज क्या हो जाएगा, सेल वॉल मेड अप ऑफ सेल्यूलोज एज विच इज ऑब्जर्व इन द प्लांट सेल्स, क्लियर। अगर हम लोग बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें, तो थैलस जो होगा वो आपका फिलामेंटस होगा। ये कैसा स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर है फिलामेंटस, ठीक, और ये फिलामेंटस स्ट्रक्चर को ही हम लोग नाम देंगे हाइफे। काफी सारे हाइफे को इकट्ठा अगर मैं पकड़ रहा हूं तो उसको हम लोग नाम देंगे माइसेलियम, और ये जो हाइफे है दिस कैन बी आइदर एसेप्टेट और प्रेजेंस ऑफ सेप्टम, जिसके वजह से उसको सेप्टेट बोलेंगे। अगर एसेप्टेट है तो वो मल्टी न्यूक्लिएट होगा, जिसको हम लोग बोलेंगे सीनोसाइटिक इन नेचर। कौन सा क्लास होगा, फाइकोमाइसिटीज। सेप्टेट कौन से हो जाएंगे, एस्कोमाइसिटीज, बैसिडियोमाइसिटीज एंड फाइनली ड्यूटेरोमाइसिटीज, कोई दिक्कत यहां तक, क्लियर है अच्छी तरह। नेक्स्ट क्लास में जब मैं जाऊंगा तब हम लोग पढ़ेंगे अबाउट द रिप्रोडक्शन इन फंगी, कैसे करके फंगी रिप्रोड्यूस करेगा। हमें पता है कि जो फंगी है वो जनरली रिप्रोड्यूस करता है बाय द फॉर्मेशन ऑफ बर्ड लाइक स्ट्रक्चर, ठीक, बडिंग होता है उसके अंदर, क्लियर, फ्रेगमेंटेशन होगा उसके अंदर, ठीक। तो हम लोग इसके अंदर कभी भी स्पोर्ट्स का हम लोग जिक्र नहीं किए थे, बहुत कम हम लोग जिक्र किए थे अबाउट स्पोर्ट्स, क्लास 9th के अंदर पढ़े थे आप लोग। तो हम लोग उसका वेजिटेटिव पार्ट से कैसा करता है, स्पोर फॉर्मेशन से कैसा करता है, और स्पोर भी सेक्सुअल और असेक्सुअल स्पोर से कैसे फॉर्मेशन करता है, तो वो सारा डील करेंगे हम लोग हमारे नेक्स्ट क्लास के अंदर, ठीक है।
तो यहां तक आपको बहुत अच्छी तरह पढ़ना है, इसका नोट्स आपको मिल जाएंगे, क्लियर। अगर नहीं मिले तो मुझे व्हाट्सएप में कॉल कर लेना आप, है ना, और अच्छी तरह पढ़ो, ठीक। चलिए, थैंक यू।